यह जो पक्षी आप देख रहे हैं वह वास्तव में एक नया नीला कठफोड़वा है। क्योंकि यहाँ स्थानीय फल बहुत हैं, इसे फल खाना बहुत पसंद है। इसकी आदत पके हुए फलों को तोड़ने की होती है, क्योंकि पके फल ज्यादा मीठे होते हैं और उनमें शुगर की मात्रा अधिक होती है। ले बहुत लालची होते हैं और धूप सेंकने के आदी भी। तेज तापमान और पेट में मौजूद विटामिन मिलकर इन फलों को सीधे पेट के अंदर ही किण्वित कर देते हैं। इस प्रक्रिया से शराब अल्कोहल बन जाती है, जिससे यह न्यूजीलैंड का कठफोड़वा नशे में हो जाता है। जो पक्षी अपने शरीर को संभाल नहीं पाते वे गलती से पेड़ से नीचे गिर जाते हैं। आप इन्हें